बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जैसा कि आज का हमारा जो फिजियोलॉजिकल लेक्चर है वो हार्ट साउंड से, ठीक है। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद से मज़ीद वीडियोस आप तक पहुँच सकें। तो जो आज का लेक्चर उसमें हम पढ़ेंगे फिजियो के लेक्चर में हार्ट साउंड्स। अब ये जो हार्ट साउंड्स होते हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं, मतलब कि जब भी कोई कार्डिक साइकिल होता है तो एक हार्ट में साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं जिसे हम हार्ट साउंड कहते हैं। जब हमारे हार्ट पास स्नैप या शट हो जाते हैं तो एक किस्म की साउंड प्रोड्यूस होती है हार्ट में जिसे हम हार्ट साउंड कहते हैं। अच्छा, इसको डिटेक्ट या इसको हम हेयर कर सकते हैं स्टेथोस्कोप के ज़रिए या फोनोकार्डियोग्राफ के ज़रिए। तो ये इस डिवाइसेस हैं जिसकी वजह से जिससे हम हार्ट साउंड को डिटेक्ट कर सकते हैं। इसकी टाइप्स हैं फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड और फोर्थ हार्ट साउंड। ये फोनोकार्डियोग्राम में जिसमें मतलब बताया हुआ कि डिफरेंट हार्ट साउंड की डायग्राफेटिंग बताया हुआ है डायफ्राम में। अब फर्स्ट हार्ट साउंड जो होती है ये एक तो डल होती है, प्रोलॉन्ग होती है, जिसको हम लब भी कहते हैं, ठीक है। अब ये कब अक्कर होती है? जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, ठीक है। अब ये जनरेट तब होगी जब हमारे आर्टियो वेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज हो जाती हैं और इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है 30 to 80 CPS होती है, ठीक है। अब इसका जो टाइमिंग होता है ना वो वेरी करता है 0.09 सेकंड से 0.16 सेकंड तक, और इसका जो एवरेज है वो 0.14 सेकंड है। अगर इसकी सिग्निफिकेंस देखी जाए तो ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल को इंडिकेट करती है और इसके अलावा मायोकार्डियम कंट्रिक्शन को इंडिकेट करती है, और इसके अलावा जो आर्टरी वेंट्रिकुलर वाल्व है उसकी कंप्लेंस को इंडिकेट करती है। अब ये जो डायफ्राम है इसमें हमारा जो S1 जो है लेवल्स की तरह जो है ये S1 ये हमारी फर्स्ट हार्ट साउंड को रिप्रेजेंट कर रही है। सेकंड जो हार्ट साउंड जो होती है वो शार्प होती है और शॉर्ट होती है, इसको हम डब कहते हैं। ये हमारी जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल की एंडिंग होती है तब ये प्रोड्यूस होती है। इसकी फ्रीक्वेंसी 150 से लेकर 200 CPS होती है। इसका ड्यूरेशन 0.11 सेकंड होता है, और ये जनरेट कैसे होगी? जब हमारी सेमिलुनर वाल्व जो होती है उसकी क्लोजर हो जाती है, ठीक है। अब इसकी सिग्निफिकेंस ये हमारी जो सिस्टोल की एंडिंग को इंडिकेट करती है और डायस्टोल की बिगिनिंग को इंडिकेट करती है, और इसके अलावा जो सेमिलुनर वाल्व है उसकी कंप्लेंस को इंडिकेट करती है। इधर ही सेम ही तरह जैसे S1 उधर था तो S2 ये जो है हमारी सेकंड हार्ट साउंड बता रही है। ये देखो लॉन्ग है, ये शॉर्ट है एज कम्पेयर टू S1। अब थर्ड हार्ट साउंड ये हमारी जब वीक और रम्बलिंग इन नेचर होती है, ये मिडल थर्ड ऑफ डायस्टोल की बिगिनिंग में ये अकर होती है। उसकी फ्रीक्वेंसी बिलो 40 CPS होती है। इसकी ड्यूरेशन 0.04 सेकंड होती है। अब इसकी ये कैसे जनरेट होती है? जब हमारी जो ऑक्सीलेशन होती है ब्लड की वो बैक एंड फोर्थ हो जाती है वेंट्रिकल्स के वाल में, ठीक है। और इसको हम इनिशिएट कैसे करते हैं? जब इनरशिंग ब्लड होता है, कहाँ से आता है? फ्रॉम आर्टिया से जब इनरशिंग ब्लड आता है तो ये हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब ये बिनाइन होता है यूथ में, एथलीट्स में और प्रेगनेंसी में। इसके अलावा ये हमारी जो वेंट्रिकुलर फिलिंग है उसको इंडिकेट कर, उसकी बिगिनिंग को इंडिकेट करती है, और इसको हम हार्ट कैसे कहते हैं? लब डाटा। इसके मतलब कि ऐसे साउंड होता है, और ये हमारी कार्डिक फेलियर को इंडिकेट करती है। अब ये जो S3 वाली जो है ये हमारी जो वेव बन रही है थर्ड हार्ट साउंड है। अब जो फोर्थ हार्ट साउंड है ये हमारी वीक होती है, रम्बलिंग होती है, ठीक है। इसको हम स्टेथोस्कोप में ऑब्जर्व और फोनोकार्डियोग्राम में रिकॉर्ड भी नहीं कर सकते। ये तब अक्कर होती है जब आर्टरी हमारे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। इसकी जो फ्रीक्वेंसी है 20 CPS होती है, और ये इसकी जो साउंड है ना वो थर्ड हार्ट साउंड के सिमिलर होती है। और इसके अलावा सिग्निफिकेंस में ये हमारी जो वेंट्रिकुलर फिलिंग के एंड को इंडिकेट करती है, ठीक है, जस्ट बिफोर द फर्स्ट हार्ट साउंड, ठीक है। अब इधर जो है हमारी ये S4 है, ये जो छोटी वाली ये हमारी क्या रिप्रेजेंट करती है? थर्ड हार्ट साउंड। अब ये हार्ट मर्मर्स होते हैं एबनॉर्मल हार्ट साउंड, मतलब कि एबनॉर्मलिटी जब हार्ट साउंड हो जाए उसमें हार्ट साउंड में एबनॉर्मलिटी आ जाए तो उसे हम हार्ट मर्मर्स कहते हैं। ये तब अक्कर होते हैं जब कोई भी वाल्वुलर या एबनॉर्मलिटी आ जाए जिसकी वजह से जो ब्लड फ्लो हो उसमें टर्बुलेंस काज हो जाए, किसी भी वेलोसिटी ऑफ इंजेक्शन की वजह से या उसकी रीगर्गुलेशन की वजह से, ठीक है। मतलब कि हार्ट साउंड की एबनॉर्मलिटी को हम क्या कहेंगे? हार्ट मर्मर्स कहते हैं। इसके टाइप्स है एओर्टिक स्टोनोसिस, एओर्टिक रीगर्डिनेशन, मिट्रल रीगर्डिनेशन और मिट्रल स्टोनोसिस। स्टोनोसिस अब क्या होती है? एबनॉर्मल नैरोइंग, मतलब जब भी हमारे ब्लड वेसल की नैरोइंग हो जाती है तो स्टोनोसिस कहते हैं। ये एसोसिएट किससे है? एनुअल हार्ट साउंड से, और इसके अलावा इसमें हमारी ब्लड वेसल नैरो हो जाती है। इसका जो मेन काज है एथेरोस्क्लेरोसिस होती है।
अब एथेरोस्क्लेरोसिस की वजह से हमारा जैसे कि स्ट्रोक वॉल्यूम डिक्रीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो कार्डिक आउटपुट है वो भी डिक्रीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो ब्लड होता है वो हायर वेलोसिटी से इंजेक्ट होता है, जिसकी वजह से हमारा जो ब्लड वेसल का जो डायमीटर है वो डिक्रीज़ हो जाता है। अब ये जो हमारी जो स्टेनोसिस की ये जो हमारे जो ब्रेकेज आ रही है, नैरो हो रही है वेसल्स, इसको ये एरो की तरह ये हमारी स्टेनोसिस है। अब रीगर्गिटेशन क्या होता है? रीगर्गिटेशन मतलब होता है कि जब ब्लड फ्लो हो अपोजिट डायरेक्शन में नॉर्मल, मतलब कि नॉर्मल ब्लड फ्लो है उसके अपोजिटली जब ब्लड फ्लो करता है तो उसे हम रीगर्गिटेशन कहते हैं, या हम इसको कहते हैं बैक फ्लो ऑफ ब्लड करते हैं इनटू द हार्ट। मतलब जब हार्ट में बैक फ्लो ऑफ ब्लड हो जाए तो उसे हम रीगर्गिटेशन करते हैं। ठीक है, ये बैक फ्लो किसके दरमियान होगा? हार्ट चैम्बर्स के दरमियान। अब इसकी वजह से क्या होता है? हार्ट वाल्व में प्रॉब्लम्स आते हैं। अब एओर्टिक स्टेनोसिस जब हमारा मिड सिस्टोल होता है तब अकर होती है। ये क्या काज करती है कि ब्लड को इंजेक्ट कराती है विथ ट्रीमेंडस वेलोसिटी के साथ, जिसकी वजह से जो हमारी एओर्टा की जो रूट होता है उसमें टर्बुलेंस काज हो जाता है। ठीक है, अब ये एक साउंड है, हार्श और वेरी लाउड होता है। इसको हम एज अ रंग मतलब आर्यूएंग डिस्क्राइब करते हैं। अब एओर्टिक रीगर्गिटेशन, इसको ये हमारी अर्ली डायस्टोल में अकर करती है, और इसके अलावा ये हमारे इसमें ये होता है कि हमारे जो टर्बुलेंस ऑफ जो ब्लड होता है वो जेटिंग बैकवर्ड जाता है ब्लड में, और ये हमारा जो कि ब्लड ऑलरेडी लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेजेंट होता है। अब ये हमारी जो ब्लोइंग मर्मर ऑफ हाई पिच है, ठीक है, जो रिलेटिवली हाई पिच होती है उसकी ये ब्लोइंग मर्मर होती है, और इसकी स्विशिंग क्वालिटी में इसके लश कहते हैं। अब मिटर रीगर्गिटेशन में इसमें हमारा ये थ्रू आउट सिस्टोल में ये अकर करता है, और उसके अलावा हमारी जो बैक फ्लो ऑफ ब्लड होता है लेफ्ट आर्ट्रियम से लेके लेफ्ट वेंट्रिकल से लेफ्ट आर्ट्रियम तक इसका बैक फ्लो होता है। ये एक हाई फ्रिक्वेंसी ब्लोइंग स्विशिंग साउंड प्रोड्यूस करता है, जिसको हम डिस्क्राइब एज लस्क करते हैं। उसके बाद है मिट्रल स्टेनोसिस, इसको हम मिड डायस्टोल में अकर करते हैं, मतलब कि अकर होता है। अब ये प्रोड्यूस होता है जब हमारा डिफ़िकल्ट पैसेज ऑफ ब्लड हो, ठीक है, कहाँ से? स्टेनोटिक मिट्रल वाल्व से, लेफ्ट आर्ट्रियम से लेके लेफ्ट वेंट्रिकल से। ठीक है, और ये एक तो वीक होता है और इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है ना वेरी लो होती है, और इसके अलावा इसको हम कैसे डिस्क्राइब करते हैं? RU+F। ठीक है, तो आज के हम लेक्चर में हमने पढ़ा कि हार्ट साउंड्स क्या होते हैं, उसकी टाइप्स, उसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ साउंड पढ़ा। उसके अलावा हार्ट मर्मर्स पढ़े, उसमें मतलब कि उसकी हार्ट मर्मर के टाइप्स पढ़े, स्टेनोसिस रीगर्गिटेशन, उसमें एओर्टिक स्टेनोसिस और उसकी रीगर्गिटेशन, और मिट्रल स्टेनोसिस और उसकी मिट्रल रीगर्गिटेशन। तो इसी के साथ आज का लेक्चर हम एंड करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करें, और इस लेक्चर के रिलेटेड कोई भी क्यूरीज हो तो आप अपने कमेंट में डाल सकते हैं, तो अगर ताकि हम उस पर आपको रिस्पॉन्ड कर सकें। ठीक है, तो आप अपना ख्याल रखें। बाय।